क्या तो है नहीं घुमा देगा। अरे वो रोड घूमना होता ना तेरा वीडियो में पता नहीं चल रहा है ये कहीं और के नहीं रांची का है। सच में इतना बड़ा जगह था रियाद तो मुंबई तो नहीं गया रियाद का रोड में कितना सुंदर सुंदर है मुंबई में भी ऐसा रोड नहीं दिखा है। बात तो एकदम सही है है ना वो है वो मुझे लगता था हाँ तो चूरा ताना तब था दिल्ली आना टका ये दिल्ली जाती है है वो पूरा सीधा दिल्ली चलो ना कहाँ ना ना हजू ना दिल्ली को आने जाने का है 2 साइड इधर दिल्ली ट्रिपल जाती है डे इसीलिए इतना अच्छा रोड बनाया हुआ है हाँ तो जीटी रोड है ना।